ये NV14 नया मॉडल HP का अल्ट्रा 7 प्रोसेसर के साथ में है। बहुत ही बढ़िया डिज़ाइन है इसका, पॉली ऑडियो के साथ में अभी नया इंट्रोड्यूस किया है। जैसा कि बोलते हैं रैम और SSD अपग्रेड नहीं कर सकते हैं, तो चलिए हम लोग एक बार इसको ट्राई करके देखते हैं इसके अंदर है क्या। चेक करते हैं SSD या रैम अपग्रेड कर सकते हैं कि नहीं। जैसा कि हमने खोल के ही रखा था। ये SSD है, इसके नीचे देखते हैं ये इनबिल्ट है या कैसा है। स्पेसिफिकेशन के हिसाब से तो ऑन बोर्ड SSD बोला है, देखते हैं। एक्सटर्नल है, अपग्रेड कर सकते हैं। रैम ऑन बोर्ड बोल सकते हैं, ऑन बोर्ड है, ठीक है। बैटरी कितना बड़ा है यार इसका, देखो 59.16 वाट आवर का है। अच्छा